Namaskaram. Good morning, all of you students. How are you, all of you? Hope you all fine. Dear students, today it's our yoga and physical activity session. And in this session, we will do some warm-up yogic abhyasa and some pranayama. Mainly, today's session is based on pranayama yogic abhyasa. So let's come for today's session. First of all, we will start our session with Gayatri Mantra. Sit any meditative posture. We sit in Saralasana, normally fold your legs. Spine should be straight. Keep both hands in Jnana Mudra. Shoulder relax, normalize your breathing. Adho Namaskara Mudra. Start Gayatri Mantra together. Om Bhurvasvaha Tatsavitulvarenyam Bhargo Devasya Dhimahi Diyo Yuna Prajodaya. Om Bhurvasvaha Tatsavitulvarenyam Bhargo Devasya Dhimahi Diyo Yuna Prajodaya. Om Bhurvasvaha Tatsavitulvarenyam Bhargo Devasya Dhimahi Diyo Yuna Prajodaya. Rock your both palms and place your both palm on your eyes. Your face muscle and slowly open your eyes, look at your palm with a gentle smile. So let's come for warm-up yogic abhyasa. We will start our warm-up yogic abhyasa in sitting position. Feet to head. Stretch your both legs in front. Come to Dandasana. Place both palms beside your thighs. And flex your toes with exhalation forward. Inhale back, exhale forward. Inhale back, exhale. Inhale back, exhale. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Next, ankle rotation. One, make a complete circle. Two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Reverse. Ten, nine, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Next, bend your right leg and keep both hands under the thigh, just like, and stretch your leg in front. 45 degrees. Back to be straight, chest upward. And breathe. Same with the opposite leg. Bend your left leg. Keep both hands under the thigh. And stretch your leg in front. Chest up. 45 degrees. Hold here. Next, knee rotation. Again, keep both hands under the thigh
and go for knee rotation. Make a complete circle. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Reverse. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Slowly. Same with the opposite leg. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Reverse. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Slowly. Next, Ardha Trikonasana. Fold your right leg ankle and place your right feet upper part of left thigh and your feet closer to left pubic bone. And inhale, lift your right thigh, touch it to the chest. Exhale, put down, look back from left foot. Inhale, 2, exhale down. Inhale, 3, exhale down. Inhale, 4, exhale down. Inhale, 5, exhale down. Releasing the opposite leg. Hold your left leg and place your left feet upper part of right thigh. And lift your left thigh, touching to the left chest. Exhale, pull down, look back from right shoulder. Inhale, 2. Exhale, down. Inhale, 3. Exhale, down. Inhale, 4. Exhale, down. Inhale, 5. Exhale, down. Slowly release. To complete bilateral, to next butterfly. Both toes together. Both feet together. Slide and interlock your toes with your fingers. Release. Next variation of butterfly. Inhale, raise your both arms above the head. Move palm facing forward. Fingers separate, bicep touching to the ear. And exhale, bend forward. Slightly bend forward. Drop your both arms on the ground. And slightly walk with your finger forward. And rest your stomach on your inner edge of both feet. Hold here. Inhale, come back. One more round. Inhale,
place your both arms of the head, accept the shoulder, and exhale, bend forward. Drop your both arms on the ground. Slightly, slightly walk with your finger forward. Inhale, come back. Next, come to pose of butterfly. Stretch your both leg in front and legs apart. Bend your both knees, like both knees apart, both feet apart, just like. Place both hands behind your back and drop your both leg to left side, just like. And your right knee touching to the left knee. Exhalation, inhale, come back, exhale, drop to right, inhale, come back, exhale, left, inhale, center, exhale, right, hold, inhale, center, exhale, left, hold, inhale, center, exhale, right. Inhale, center, exhale, left. Inhale, center, exhale, right. Inhale, come slowly to the center. Next, place both palms behind your back from left side, just like. And exhale. Touch your forehead to the ground from left side, just like. Inhale, come back, same with opposite side, place both palms behind your back from right side. Touch your forehead to the ground from right side. Inhale, center, one more round, exhale, inhale, center, exhale. Next, stretch your both hands in front and clench your fingers. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Next, elbow movement. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Place both hands on your shoulder, elbows together, and go for shoulder rotation. 1, bicep touching to the air. 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10. Reverse 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Slowly. Neck up and down. Exhale. Inhale up. Exhale down. Inhale 2, exhale down, inhale 3, exhale down, inhale 4, exhale down, inhale 5, exhale down,
Inhale 6, exhale down. Inhale 7, exhale down. Inhale 8, exhale down. Inhale 9, exhale down. Inhale 10, exhale down. Inhale, come slowly to the center. Exhale, twist your head to left side. Look back from left shoulder. Inhale, center. Exhale, right. Inhale, center. Exhale, left. Inhale, center. Exhale, right. Inhale, center. Exhale, left. Inhale, center. Exhale, right. Inhale, center. Exhale, left. Inhale, come slowly to the center. Now, let's come for pranayama yogic session. Sit any meditative posture. We sit in salalasana. Normally, fold your legs. Just like. Your spine should be straight. Keep both hands in a jnana mudra. Normalize your breathing, relaxing your shoulder. First, pranayama yogic abhyasa. Hastrika pranayama. इस अभ्यास को हम तीन चरणों में करेंगे. फर्स्ट सरल गति से, मध्यम गति से और तीव्र गति से इस अभ्यास को हम करेंगे. तो प्रारंभ करते हैं. प्रथम सरल गति से कमर गर्दन सीधी कर लें. पूरी श्वास को भरना है आपके रेस्पिरेटरी सिस्टम में, पूरी ऑक्सीजन को फिल करना है और तुरंत ही उसे बाहर की ओर रेचक करना है. श्वास भरते हुए पूर्ण की क्रिया होगी, छोड़ते हुए रेचक. श्वास को रोकना नहीं है, निरंतर एक रिदमिक वे में आपको श्वास लेते रहना है और छोड़ते रहना एक सरल गति से. चलिए प्रारंभ करते हैं और अपने अभ्यास को परखने के लिए आपको ध्यान देना है कि जब आप श्वास भरे तो आपका जो डायफ्राम वाला एरिया है वो अपवर्ड दिखे. इस तरीके से अपवर्ड दिखे. प्रारंभ करते हैं सरल गति से. अगला अभ्यास मध्यम गति से.
small rival. अगला चरण तीव्र गति से अभ्यास को करेंगे, हस्तिल का प्राणायाम। कुछ विशेष बात का ध्यान रखें, जो भी हृदय संबंधी और उच्च रक्तचाप संबंधी हाई ब्लड प्रेशर संबंधी बीमारी ग्रसित है वे इस अभ्यास को ना करें, तीव्र गति से ना करें, केवल सरल गति से अभ्यास को करें, वह भी सावधानी पूर्वक। वो तो स्वस्थ है वो मेरे साथ इस अभ्यास को तीव्र गति से। प्रारंभ में इस अभ्यास को करने से आपकी गर्दन में दर्द, आपकी नसों में रक्त का स्राव तेजी से हो, जब पैसा आए तो आप सामान्य श्वास कर इस अभ्यास को विराम। चलिए प्रारंभ करते हैं तीव्र गति का अभ्यास। आप दोनों हाथों से सपोर्ट भी ले सकते हैं, आपने दोनों गुर्दों को इस प्रकार पकड़ लें। प्रारंभ करते हैं तीव्र गति। स्वास्थ्य का प्रवाह समान, अगला अभ्यास कपालभाति प्राणायाम का होगा। स्ट्रोक्स के माध्यम को स्टमक को निरंतर नीचे क्रिया का अभ्यास करना है। कर लेते हैं, श्वास को निरंतर बाहर की ओर छोड़ते जाना है। जब आपका स्टमक धक्का देते हुए जब अंदर की ओर जाता है तो वो जब प्रारंभिक स्थिति में आता है तो वह वहां पर एक पैसिव इनहेलेशन होता है, जिस पैसिव इनहेलेशन को हमने दूसरी रेचक क्रिया के लिए योग बनाया। प्रारंभ करते हैं कपालभाति प्राणायाम का अभ्यास। तीन स्तरों में हम इस अभ्यास को करेंगे। प्रथम हम इसे 40 स्ट्रोक्स में करेंगे, द्वितीय हम इसे 50 स्ट्रोक्स में और तृतीय 60 के स्ट्रोक्स में इस अभ्यास को। कमर गर्दन सीधी कर लें, आंखें सहजता से बंद करें। जिनको चक्कर का अनुभव हो वे सभी योगिक अभ्यास आंख खोलकर कर सकते हैं और अन्यथा आंख बंद कर अभ्यास करें। कमर गर्दन सीधी, कंधों को ढीला छोड़ें, दोनों हाथों को ध्यान मुद्रा। प्रारंभ करते हैं प्रथम 40 स्ट्रोक्स। Next,
that. अगला अभ्यास अग्निसार प्राणायाम का होगा। विशेष बातों का ध्यान रखें, जो भी व्यक्ति पेट से संबंधित रोगी है, बलसा की समस्या है, जो किडनी की समस्या है और जो खाने की समस्या है, वे इस अभ्यास को ना करें। और इस अभ्यास को करने से पूर्व आपका पेट खाली होना चाहिए, कोई भी तीव्र वेग आपके शरीर में नहीं होना चाहिए। इस अभ्यास को करने से पूर्व विशेष बातों का ध्यान रखें। चलिए प्रारंभ करते हैं। इस अभ्यास के बहुत ही व्यापक लाभ है, आपके पेट के अंदरूनी अंगों को यह मसाज करता है, स्ट्रॉन्ग बनाता है, साथ ही जिन बच्चों को भूख नहीं लगती और जिनको भी डाइजेस्टिव संबंधी प्रॉब्लम है उन कार्यों को दूर करता है, कॉन्स्टिपेशन की समस्या है उसे दूर करता है, और साथ ही यह अभ्यास जिनको एसिडिटी की समस्या है उसे भी दूर करता है। चलिए प्रारंभ करते हैं इस अभ्यास को। इस प्रकार करना है, पूरी सांस भरना है आपको, वायु और गर्भ को बुलाते हुए सांस को पूरा खाली करना है। तीन चरणों में इस अभ्यास को करना है, प्रथम सरल गति से, द्वितीय मध्यम गति से, तीव्र गति से। आपको सांस खाली करने के बाद पूरे स्टमक की मसल्स को, आपके अपर एब्डोमेन एंड लोअर एब्डोमेन को मेरुदंड के करीब लेना है पूरा अंदर, और ढीला छोड़ते हुए बाहर ढीला छोड़ना। प्रथम सरल गति से इस अभ्यास को करते हैं। इस प्रकार पेट को अंदर बाहर उपयोग करना है। अगला मध्यम गति से अभ्यास को करेंगे। अगला हम इसे तीव्र गति से अभ्यास को हम करेंगे। अगला अभ्यास अनुलोम विलोम प्राणायाम का होगा। दाहिने हाथ की प्रणव मुद्रा बना लें, नासिका क्षेत्र के पास ले जाएं, अंगूठे से राइट नोस्ट्रिल को बंद करें, सांस भरें लेफ्ट नोस्ट्रिल से और सांस छोड़ें राइट नोस्ट्रिल से। पुनः सांस भरेंगे राइट नोस्ट्रिल से, सांस छोड़ें लेफ्ट नोस्ट्रिल से। इस प्रकार एक चक्र पूर्ण होता है अनुलोम विलोम का। इसी प्रकार हम 15 चक्रों का अभ्यास करेंगे अनुलोम विलोम प्राणायाम।
अगला अभ्यास उज्जायी प्राणायाम का होगा। गले की मसल्स को श्रृंग करते हुए, सांस भरते हुए श्रृंग करते हुए किसी प्रकार की ध्वनि उत्पन्न करनी है। प्रारंभ करते हैं उज्जायी प्राणायाम का अभ्यास। गले के लिए बहुत ही अच्छा अभ्यास, थायराइड ग्लैंड को प्रभावित करने वाला अभ्यास, जिनको हाथ लगाने की समस्या है उनके लिए बहुत ही अच्छा अभ्यास। चलिए प्रारंभ करते हैं। श्वास को रोके और बाई नासिका से छोड़े। अगला अभ्यास शीतली प्राणायाम का होगा। जीवा को कौवे की चोंच के समान मोड़ लें और उसके मध्य खाली स्थान से श्वास को अंदर भरना है। शीतलता प्रदान करने वाला अभ्यास शीतली प्राणायाम। प्रारंभ करते हैं शीतली प्राणायाम का अभ्यास। जीवा को दांतों से पीछे ही रखें, श्वास भरें। जीवा के मध्य से श्वास लेना है आपको, नासिका से नहीं लेना। श्वास को रोकना है और बाहीं नासिका से श्वास को बाहर छोड़ना है। कुछ देर मौन रहे। अगला अभ्यास शीतकारी प्राणायाम। दांतों को आपस में मिला लें और दांतों के मध्य से श्वास भरना है। लू से बचाने वाला अभ्यास, शीतलता प्रदान करने वाला अभ्यास, शरीर के तापक्रम को कम करने वाला अभ्यास, शीतकारी का अभ्यास। चलिए प्रारंभ करते हैं। दांतों के मध्य से श्वास भरना है, खींचना है। दांतों को तेजी से आपस में मिलाए और बाहीं नासिका से श्वास छोड़ें। अगला अभ्यास भ्रामरी उद्गीत प्राणायाम का अभ्यास होगा। दोनों हाथों की षटमुखनी मुद्रा बना लें। अंगूठों से दोनों कानों को, पटलों को बंद करें। पहली उंगली आपकी आंखों के ऊपर और दूसरी आपकी आईबॉल के ऊपर, तीसरी आपके अपर लिप्स के ऊपर और लास्ट और छोटी उंगली आपके लोअर लिप्स के नीचे। श्वास भरना है और मौ का उच्चारण करना है घोड़े के समान। दांतों को आपस में ना मिलाएं, जीवा को तालू पर मिलाएं और खिचड़ी का अभ्यास। चलिए प्रारंभ करते हैं। बंद ही रखें, मौन ही रहें, कमर गर्दन सीधी करें।
दोनों हाथों की ज्ञान मुद्रा, सामान्य श्वास प्रश्वास। अगला अभ्यास ओंकार का प्रणोच्चारण होगा और ऊ का उच्चारण नाभि और कंठ से। ओंकार से उत्पन्न ऊर्जा को, उस प्रणव ऊर्जा को अपने अंतरंग में आत्मसात करें, अपने आसपास के वातावरण को ऊर्जा अंकित अनुभव करें। इसी मनोभाव से दोनों हथेलियों का आपस मिलाए तेजी से रख करें। हाथों में उत्पन्न ऊष्मा को चेहरे पर स्पर्श करें, आंखों पर स्पर्श करें, पूरे चेहरे पर स्पर्श करें, प्रत्येक तनावपूर्ण अंग पर स्पर्श करें। आंखों को धीरे से खोले, मधुर मुस्कान के साथ हथेलियों को देखें। नमस्कार, थैंक यू ऑल ऑफ यू, हैव अ नाइस डे।